हाय फ्रेंड्स, दिस इज प्रोफेसर कार्तिक द्विवेदी, यू वाचिंग मी ऑन माय यूट्यूब चैनल। आज हम देखेंगे एपिसोड नंबर 37 जो कि इस सीजन का फाइनल एपिसोड है। आज हम देखेंगे सीजन 37 के अंदर हाउ टू प्रिपेयर फॉर आरएनएससी सब्जेक्ट इन स्मार्टेस्ट वे एवर। यानी ज्यादातर बच्चे जो आरएनएससी सब्जेक्ट की तैयारी करते हैं या कोई भी सब्जेक्ट की तैयारी करते हैं वो 6-7 घंटे यानी ज्यादातर टाइम लगाते हैं। यानी कैसे करें सर, पता नहीं चल रहा है, कैसे करूं, पूरा 2-3 दिन निकाल देंगे, बैठेंगे। ऐसा नहीं करना है, वो होता है डोंकी वर्क। सो डोंट डू इट। आपको जो भी करना है वो स्मार्टेस्ट वे में करना है। मैं कैसे मिनिमम टाइम इन्वेस्ट करके ज्यादा से ज्यादा मार्क ले आऊं, आज हम वही करने जा रहे हैं कि कैसी तरह से हम स्मार्टेस्ट वे में प्रिपरेशन करें जिस तरह से कम टाइम में हम ज्यादा से ज्यादा मार्क्स कवर कर सके। तो हमने यहाँ पे पूरा आरएससी की सब्जेक्ट, आप जानते हो कि पूरा आपका सब्जेक्ट के अंदर पूरा 11 चैप्टर्स है। दैट इज टोटल चैप्टर इज नंबर ऑफ चैप्टर इज इक्वल टू 11। तो पूरे 11 चैप्टर को मैंने 3 पार्ट में डिवाइड कर दिया है, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। आप यहाँ पे देख सकते हो। सो पार्ट ए ऐसा है जिसमें लेस वर्क, लेस टाइम, मोर मार्क्स, यानी बहुत ही कम समय में आप ज्यादा मार्क कवर कर सकते हो। किस तरीके से पूरे, अब जो यहाँ पे जो भी 4 चैप्टर देख रहे हो, 1, 2, 3, 4 एंड 5 एंड 6, ये टोटल 6 चैप्टर है। इस 6 चैप्टर ऐसे है जिसमें 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा। पूरा एक चैप्टर 10 मिनट से ज्यादा नहीं लेगा। हाँ, मैं सही बोल रहा हूँ, ये पूरे के पूरे जो 6 चैप्टर है वो 10 मिनट से ज्यादा नहीं लेंगे। आप देखने जाएंगे ऐसे तो यार 11 चैप्टर है, कैसे खत्म करूंगा, कैसे खत्म होगा, ऐसे नहीं होता है बच्चों। डोंट डू इट। पहले आप उस चैप्टर को अलग कर दे जो 10 मिनट में ही खत्म हो सकते हैं। यानी उसके चैप्टर में अगर आइदर वो पूछा जा सकता है, उसमें से नहीं पूछी जा सकती, वो आइदर और वाले चैप्टर्स है जिसमें 10 मिनट से ज्यादा आपको नहीं लगेगा। कुछ क्रैमिंग नहीं है उसमें, कुछ एग्जांपल्स नहीं है, ना कोई कुछ कंसेप्ट है। सिंपली आपको एक बार पढ़ना है और उसको याद रखना है, दैट्स इट। फिर आपको उसको एग्जाम में अपने ओवन वर्ड्स में आपको उसको लिखना है। समझ में आ रहा है? तो स्मार्टेस्ट वे में। अब 11 चैप्टर आप ऐसे सोचोगे तो आपके ऊपर दिमाग में बहुत ज्यादा भार आएगा कि 11 चैप्टर है। लेकिन आप यहाँ पे देखो, मैंने यहाँ पे टोटल 6 चैप्टर्स, 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6, टोटल 6 चैप्टर्स को मैंने यहाँ पे अलग किया हुआ है। पूरे के आप देख रहे हो 6 चैप्टर्स, इसमें 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा। और ये पूरे के पूरा ये चैप्टर है, उसमें 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा। और पूरा चैप्टर है वो कवर करते हैं 28 मार्क्स। यानी इस चैप्टर में से आपको मिनिमम 28 मार्क्स का तो पूछा ही जाएगा। और ये पूरा चैप्टर आपको खत्म करने में 1 घंटे से ज्यादा नहीं लिखा हुआ है। मैंने यहाँ पे 1 घंटा भी ज्यादा लगाया। अगर किसी को मान लो कोई पहली बार ही पढ़ रहा है तो 1 घंटा लगेगा। जो आदमी है इसको तीसरी या चौथी बार पढ़ रहा है, वो इट कैन नॉट टेक मोर देन 30 मिनट। समझ में आ रहा है? तो आपको यहाँ पे देखना है कि ये पूरे चैप्टर है वो 1 घंटे से ज्यादा नहीं लेंगे। तो आप 1 घंटा निकाल दो, कितने चैप्टर निकल गए? 6 चैप्टर निकल गए यार। तो बच्चे कितने? 5 है ना। स्मार्ट। पहले आप क्या सोचते हो? आप ज्यादा पहले हार्ड से, डोंट ट्राई फ्रॉम द हार्डेस्ट सब्जेक्ट, ट्राई फ्रॉम द वेरी सिंपल चैप्टर। सो इट विल गिव यू द कॉन्फिडेंस कि हाँ चलो मेरे भाई 5 चैप्टर खत्म हो गए, अभी और 6 बाकी है। ठीक है, तो पहले आप इजी चैप्टर से स्टार्ट करो, वो आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप करेगा और आपके दिमाग में से वो 11 चैप्टर का जो प्रेशर है वो निकल जाएगा। समझ में आ रहा है? तो पहले 6 चैप्टर से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि एक चैप्टर 10 मिनट से ज्यादा नहीं लेगा। तो अब मैं आपको एक चैप्टर में क्या क्या आता है वो मैं आपको बता देता हूं। सो इंट्रोडक्शन है। इंट्रोडक्शन में अभी तक जीटीयू के आप कोई भी एग्जाम पेपर देखो, उसमें से एक ही क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें आप समझ लो पूछेगा या नहीं पूछा जाएगा। पूछेगा तो एक ही क्वेश्चन पूछा है, मेथड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग आइस। मेथड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग आइस एक ही क्वेश्चन पूछा अभी तक जीटीयू में, और कोई क्वेश्चन नहीं पूछा है। या फिर आपको यहाँ पे करना है तो आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेफ्रिजरेशन इसमें पढ़ सकते हैं, या फिर रेफ्रिजरेशन की डेफिनेशन या एयर कंडीशनिंग की डेफिनेशन या टर्म्स ऑफ रेफ्रिजरेशन की डेफिनेशन देख सकते हो। ठीक है, 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा, दैट्स उससे ज्यादा देना भी नहीं है। अगर आप दे रहे हो then you do it in a wrong way। ठीक है, फिर आ जाओ रेफ्रिजरेंट। रेफ्रिजरेंट में क्या है भाई, एक ही क्वेश्चन तो जीटीयू हर बार पूछता है, उसका एवरग्रीन क्वेश्चन। अभी तक ऐसा कोई पेपर नहीं गया जिसमें एक क्वेश्चन नहीं पूछा हुआ। रेफ्रिजरेंट्स में एक क्वेश्चन तो आएगा ही, वो क्या है, डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स। इसके लिए मैं बच्चों आपको, मैं हर बार क्लास में बोलता हूं कि जब तक सूरज चांद रहेगा डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स तेरा नाम रहेगा। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा जिसका नाम है डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ आइडियल रेफ्रिजरेंट। जी हाँ, डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ आइडियल रेफ्रिजरेंट। या फिर वही क्वेश्चन आपको दूसरी तरीके से पूछा जाएगा जो होगा डिजायरेबल प्रॉपर्टीज ऑफ आइडियल रेफ्रिजरेंट। तो जब आपको डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स पूछा जाता है तो आपको वन लाइनर्स लिखने हैं कि इट शुड हैव अ लो कॉस्ट, इट शुड हैव हाई परफॉर्मेंस, वो सारे। और अगर आपको वो पूछता है डिजायरेबल प्रॉपर्टीज तो आपको थर्मोडायनेमिक्स, फिजिकल एंड केमिकल, वो सारी प्रॉपर्टीज इन डिटेल लिखनी। समझ? एक ही क्वेश्चन आएगा, वो फिक्स है, जीटीयू हर बार वो पूछता है। वो कौन सा है? आइदर डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स और डिजायरेबल प्रॉपर्टी, दोनों का एक ही क्वेश्चन, तो 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। ठीक है, कम ऑन टू वेपर एब्जॉर्प्शन। भाई इसमें है क्या, टोटल 4 तो साइकिल है। कौन कौन सी है? थियोरेटिकल वेपर एब्जॉर्प्शन, प्रैक्टिकल वेपर एब्जॉर्प्शन। थियोरेटिकल तो पूछेगा नहीं, तो बची कितनी? 3 ही तो पूछी। तो प्रैक्टिकल वेपर एब्जॉर्प्शन पूछेगा, या फिर वो इलेक्ट्रोलक्स, या फिर लिथियम ब्रोमाइड। लिथियम ब्रोमाइड के ज्यादा चांसेस लेके चलना, क्योंकि उसमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। अगर 7 मार्क्स है, बाकी तो सब इजी साइकिल्स है। तो आइदर दे विल आस्क यू लिथियम ब्रोमाइड और दे आस्क यू इलेक्ट्रोलक्स। समझ में आ रहा है? तो ये 10 मिनट से और ज्यादा नहीं लगेगा। यहाँ पे देखो, फिर आता है रेफ्रिजरेशन सिस्टम कंपोनेंट। अब यहां से बच्चों अपना टाइम मत बिगाड़ो,
बुक्स में इसमें बहुत सारी डिटेल दी गई है, क्योंकि आपकी जो बुक्स है वो दैट इज अकॉर्डिंग टू ओल्ड सिलेबस, तो उसने कुछ नया नहीं चेंज किया, अभी उसका कवर ही बदल कर दिया। आपको कुछ नहीं करना है, इसमें 3 ही क्वेश्चन करने हैं। इसमें कंप्रेसर आएगा, कंप्रेसर में आपको एक ही कंप्रेसर एक बार हर बार पूछा जाता है, वो हर्मेटिकल सेल कंप्रेसर। रेफ्रिजरेशन सिस्टम कंपोनेंट के अंदर आप हर्मेटिकल सेल कंप्रेसर ही करें, ठीक है। फिर आ जाता है कंडेंसर। कंडेंसर में मत देखिए, एक बार उसने साइलेंट ट्यूब कंडेंसर पूछा हुआ है तो आप उसकी एक बार ड्राइंग देख लेना। साइलेंट ट्यूब आपने वो हीट एक्सचेंजर में पढ़ा ही होगा, हीट ट्रांसफर, ठीक है। फिर आता है उसका एक्सपांशन वाला पार्ट। तो एक्सपांशन वाल में उसने थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन वाल एक बार पूछा था, थर्मोस्टेटिक देखते हो और ऑटोमेटिक एक्सपांशन वाल देख लो, और कुछ नहीं करना है, ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर इवोपोरेटर में आइदर फ्लडेड और डीएक्स ट्रैप। तो मेरे हिसाब से आप पूछोगे सर इसमें क्या करना चाहिए, आपको सिर्फ बच्चे 3 ही क्वेश्चन करने चाहिए, एक हर्मेटिकल सील कंप्रेसर, फिर इवोपोरेटर करना चाहिए जिसमें फ्लडेड और डीएक्स ट्रैप आ जाएगा, और फिर आपको क्या करना चाहिए एक्सपांशन जिसमें थर्मोस्टेटिक और ऑटोमेटिक। बस इससे ज्यादा मत करो, ठीक है। तो इसमें भी 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा, इसमें ड्राइंग आपको याद रखनी है, फिर आपको अपने ऑन टर्म में इसको समझाना है, ठीक है। और फिर आएगा ह्यूमन कंफर्ट। अबे यार ये तो 5वीं कक्षा वाला भी एग्जाम इसको दे दे, इसमें कुछ नहीं है ह्यूमन कंफर्ट में। एक ही क्वेश्चन तो पूछता है, व्हाट इज ह्यूमन कंफर्ट, फैक्टर अफेक्टिंग ह्यूमन कंफर्ट। या उसको दूसरी तरह से पूछेगा, व्हाट इज इफेक्टिव टेम्परेचर एंड फैक्टर अफेक्टिंग इफेक्टिव टेम्परेचर। अभी आप देखें ह्यूमन कंफर्ट के जो फैक्टर है वही इफेक्टिव टेम्परेचर का फैक्टर है, ठीक है। या ये नहीं पूछेगा तो वो पूछेगा कि हीट बैलेंस इक्वेशन ऑफ ह्यूमन बॉडी। तो इसमें तो कुछ नहीं है यार, ये सब क्या बोलते हैं इसको, साइंस है पूरा 5वीं कक्षा का। तो एक ही क्वेश्चन इसमें फिक्स होता है, हर बार एक क्वेश्चन ह्यूमन कंफर्ट के अंदर आता है। तो इसे इट डजंट टेक मोर देन 10 मिनट्स, सो ह्यूमन कंफर्ट भी इजी है। फिर आ जाओ यहाँ पे एयर कंडीशनिंग। भाई यहाँ पे फाइनल चैप्टर है, बुक्स इंडिया के अंदर बहुत सारी चीज दी है, प्लीज डोंट वेस्ट योर टाइम। यहाँ पे एक ही क्वेश्चन करें, डिफरेंट टाइप्स ऑफ एयर कंडीशनिंग सिस्टम, और उसमें से एक ही क्वेश्चन उसने पूछा एक्सप्लेन सेंट्रल एयर कंडीशनिंग सिस्टम। तो सेंट्रल एयर कंडीशनिंग सिस्टम के अंदर 3 टाइप आएगा, ऑल एयर, ऑल वाटर और एयर वाटर। तो आपको वो 3 चीज देखना है, डोंट वेस्ट योर टाइम। अगर आपको टाइम है तो विंडो एसी देख सकते हैं, या फिर वो देखने की जरूरत नहीं है। तो इसमें से आप एक ही करें, सेंट्रल एसी करें, और उसमें उसके 3 पार्ट करें, ऑल एयर, ऑल वाटर और एयर वाटर। एक बार क्लासिफिकेशन देख ले पूरा एयर कंडीशनिंग, और कभी बार वैसा पूछ सकता है क्लासिफाई एयर कंडीशनिंग सिस्टम एंड एक्सप्लेन सेंट्रल कंडीशनिंग सिस्टम। समझ में आ रहा है बच्चों, बहुत ईजी है, डोंट वेस्ट योर टाइम। तो ये पूरे आपके अपने यहाँ पे 6 चैप्टर देखे, ये पूरे के पूरे चैप्टर 10 मिनट से बच्चों ज्यादा नहीं लेंगे। मैं पूरे अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, और 10 मिनट से ज्यादा लग रहा है तो आप समझ लो आप कुछ गलत कर रहे हो। इससे ज्यादा टाइम लगना भी नहीं चाहिए। पूरे 6 के 6 चैप्टर आपके 1 घंटे में खत्म हो जाए। चलो 1 घंटा हो गया, ठीक है। 11 चैप्टर थे, 6 तो निकाल दिए, बचे कितने, 5। अब चलो पार्ट बी में आते हैं। अब ये बच्चों ऐसा चैप्टर है, हार्डकोर चैप्टर है। ये 2 चैप्टर ऐसे है जिसमें ज्यादा से ज्यादा वेटेज चलता है। यहाँ पे वेपर कंप्रेसर, अब ये चैप्टर ऐसा है जिसमें थोड़ा टाइम भी ज्यादा लगेगा इसमें, क्योंकि आपको कंसेप्ट क्लियर करना है। तो इसमें आपको कंसेप्ट बिल्ड करना होता है, ठीक है। तो इसमें मैंने अपना पूरा एपिसोड नंबर 1 to 36 से मेरा सारे के सारे आप एपिसोड देख लीजिए। उसमें मैंने सारे के सारे अपने वीडियो लेक्चर्स में सारे के सारे कंसेप्ट क्लियर करवाए, कुछ भी चीज, ना तो थियरी ना तो एग्जाम में कुछ भी बाकी नहीं रखा, पूरा का पूरा अंदर आ गया है, ठीक है। तो ये ऐसे चैप्टर है, वो हार्डकोर चैप्टर है, यानी पूरा पेपर है उसमें से आपको 60% इस 2 चैप्टर में से ही आपको मिलेगा। तो ये वेपर कंप्रेशन है, उसमें मिनिमम आप समझ लो यहाँ पे 14 मार्क्स का पूछा जाएगा वेपर कंप्रेशन में से, और साइक्रोमेट्री से 14, दोनों मिला के 28 पर 35 मार्क के चला। मैं तो 42 यहाँ पे लिखने वाला था, लेकिन फॉर आवर कॉन्फिडेंस मैंने यहाँ पे लिया 35, तो उसको मिनिमम पूछना पड़ेगा यहाँ से, समझ में आ रहा है। तो ये 2 चैप्टर ऐसे है कि जिसमें आपको कुछ भी बाकी नहीं रखना है। अगर यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट थियरी देखें वेपर कंप्रेशन में, तो सबसे पहले तो वही आएगी थियोरेटिकल वेपर कंप्रेशन साइकिल विद पीएच एंड टीएस डायग्राम, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बोलूं तो फैक्टर अफेक्टिंग द परफॉर्मेंस ऑफ पीसीआरएस साइकिल, जिसमें सब कूलिंग और वो सब मेथड देखते हैं, वो आएगा। फिर आगे जाए तो कंपाउंड कंप्रेशन, मल्टीपल इवेपोरेटर, डिफरेंट टेंपरेचर विद इंडिविजुअल एक्सपेंशन वाला, तो सारी की सारी मैंने अपनी YouTube लेक्चर सीरीज में समझाया, उसको एक बार देख ले। और इसके एग्जांपल आएंगे आएंगे आएंगे, आप इसको स्किप नहीं कर सकते, ओके। एग्जांपल आप स्किप कर रहे हो तो अपना पास होने का चांसेस भी आप स्किप कर रहे हो, ठीक है। फिर आएगा साइक्रोमेट्री। साइक्रोमेट्री के अंदर बेसिक डेफिनेशन कई बार उसने पूछी है, तो क्या है डीबीटी, क्या है डब्ल्यूबीटी, क्या है डीपीटी, क्या है, समझ में आ रहा है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या, तो एक एक मार्क की वो टर्मिनोलॉजी पूछता है, पहले आप वो कवर कर ले, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन इसमें से आएगा, ये हो गया साइक्रोमेट्रिक प्रोसेस, वो कुछ भी पूछ सकता है, सेंसिबल कूलिंग, सेंसिबल हीटिंग, ह्यूमिडिफिकेशन, डिह्यूमिडिफिकेशन, कूलिंग विद ह्यूमिडिफिकेशन, समझ में आ रहा है। पूरा का पूरा मैंने YouTube में कवर करवाया था, पहले YouTube के वो वीडियोस देख ले। तो ये चैप्टर बच्चों ऐसे है जिसको आप स्किप नहीं कर सकते, कंसेप्ट वाला है, यानी इसको आपको संभाल के खेलना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें से 35 मार्क्स आएंगे, ये देख लो कहां पे पूरे 6 चैप्टर आपको मार्क मिल रहा है 28, और ये 2 चैप्टर आपको मिनिमम मिल रहा है 30। यहाँ पे मिनिमम लिखा, यानी इतने तो आएंगे, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन इससे कम नहीं होगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये 2 चैप्टर आपको जरूरी है, ये 2 चैप्टर आपको कवर करने के लिए आपको 2.5 आवर लगेगा, समझे, इससे ज्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। फिर आते हैं पावर प्ले चैप्टर्स। पावर प्ले चैप्टर्स यानी
इसमें कुछ नहीं है, यानी आप समझ लो कि इसमें बहुत ही इजी है। जैसे कि एयर रेफ्रिजरेशन में आ जाओ, तो एयर रेफ्रिजरेशन वो बेल कोलेमन साइकिल पूछता है, तो आपको बेल कोलेमन साइकिल करने है, अगर समझ में आ गया। फिर उसके बाद एयरक्राफ्ट में जाना है, एयरक्राफ्ट में आपके पास 3 साइकिल खास करनी है। बूस्ट्रैप, वो बूस्ट्रैप हर बार पूछता है, या फिर बूस्ट्रैप नहीं पूछेगा तो रिड्यूस एम्बिएंट या रीजनरेटिव, लेकिन हर बार उसने बूस्ट्रैप ही पूछी है। तो इसमें से 2 थियरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, बेल कोलेमन और बूस्ट्रैप, ठीक है। उसके बाद उसके एग्जांपल देख लेना, वो बहुत इजी है, जो मैंने अपने YouTube लेक्चर्स में कवर करवाया है, ठीक है। उसके बाद आता है लोड एनालिसिस और डक रिजल्ट। बच्चों ये 2 चैप्टर ऐसे हैं जिसमें यानी आप देखो तो किताब, यानी आप अपने रेफरेंस बुक में देखोगे तो इतने सारे यहाँ पेज यहाँ पे दिए हुए, आपको पता चलेगा क्या है, आप घूम जाएगा आपका दिमाग। इतना नहीं करना है बच्चों, इसमें से कुछ नहीं पूछा जाता है, उसमें से हार्डली एक क्वेश्चन पूछा जाता है। सो डोंट वेस्ट योर टाइम, यहाँ इस 2 चैप्टर में यू डोंट हैव टू वेस्ट योर टाइम। मैं जो बोलता हूँ वही आपको करना है, समझ में आ रहा है। तो लोड एनालिसिस के अंदर आपको पहला क्वेश्चन करना है थियरी के अंदर, वो है फ्लाईव्हील इफेक्ट ऑफ बिल्डिंग मटेरियल। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हर बार जीटी में पूछा जाता है, वो फ्लाईव्हील इफेक्ट ऑफ बिल्डिंग मटेरियल, लिख लो, ठीक है। सेकंड कोई थियरी आपको करनी है, तो वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ लोड दैट यू हैव टू नीड टू कंसीडर फॉर डिजाइनिंग कूलिंग लोड। समझ में आ रहा है। तो आपको कूलिंग लोड तय करने के लिए आपको कौन कौन से फैक्टर लेने होंगे, तो आपको लिखना पड़ेगा कि भाई विंडो और ग्लास के थ्रू जो हीट अंदर आ रही है, वॉल के थ्रू जो हीट अंदर आ रही है, इनफिल्ट्रेट, तो आपको वो सारे फैक्टर्स लिखने, ठीक है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट थियरी वो फ्लाईव्हील इफेक्ट ऑफ बिल्डिंग मटेरियल। इसमें से फिर आपको अगर टर्मिनोलॉजी में तो रूम सेंसिबल हीट फैक्टर, ग्रांड सेंसिबल हीट फैक्टर, टोटल सेंसिबल हीट फैक्टर, तो ये सारे एक एक मार्क की टर्मिनोलॉजी में शायद पूछा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद आता है डक्ट डिजाइन। तो डक्ट डिजाइन में एक ही थियरी करनी है आपको, डिफरेंट मेथड ऑफ डक्ट डिजाइन, ठीक है। वो स्टैटिक रिगन और वो सब वाली कुछ नहीं है, डजंट टेक मोर देन 5 मिनट, ठीक है। पूरी थियरी है, कुछ इक्वेशन नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है। तो एक ही थियरी करनी है आपको, डिफरेंट मेथड ऑफ डक्ट डिजाइन, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी यहाँ पे आपको आ जाना है, अभी वो एक थियरी आपको किसी को करनी है, तो अगर टाइम है तो वो है इक्विवेलेंट डायमीटर वाली। तो आपको पता हो कि वहां पे इक्विवेलेंट डायमीटर वाली एक थियरी दी गई है, जिसमें से उसने पहले दोनों की वेलोसिटी सेम रखी है, फिर उसने रखी है दोनों की क्वांटिटी ऑफ एयर इज सेम, तो उसने वो 2 इक्वेशन डिराइव किया है, d = 2ab अपॉन a + b, और दूसरा एक इक्वेशन डिराइव किया है। तो वो एक देख लेना, आइदर इसमें से डिफरेंट मेथड ऑफ डक्ट डिजाइन या फिर इक्विवेलेंट डायमीटर वाली थियरी पूछेगा, ठीक है। अब इसमें से कोई पूछेगा कि सर एग्जांपल, तो डक्ट में से आपको एक ही एग्जांपल जीटीयू में एक बार पूछा, वो बहुत ही इजी, वो डायमीटर = 2ab अपॉन a + b वाला, और दूसरा जो इक्वेशन है उसके ही एक एग्जांपल। आप देखेंगे ज्यादा से ज्यादा आपको 2 एग्जांपल मिलेंगे, उससे ज्यादा पूरा एग्जांपल है नहीं। समझ में आ गया। अगर आपके पास फिर टाइम बचता है तो आप फ्रिक्शन चार्ट देख लेना, फ्रिक्शन चार्ट का एक फैन वाला एग्जांपल है, वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस चैप्टर को करने के आपको 1.5 आवर से ज्यादा नहीं लगेगा। तो बच्चों अगर आपको स्टार्ट करना है तो पहले इससे स्टार्ट करें, इट डजंट टेक मोर देन 1 आवर, फिर आपको पावर प्ले चैप्टर्स में जाए एंड देन यू विल गो फॉर दिस। समझ में आ गया। तो पहले इजी ले, फिर मॉडरेट एंड देन हार्ड। अगर आप इस तरीके से पूरे का पूरा, अगर आपको एक बार फिर से वीडियो पॉज करें, पहले आप देखिए मैंने हर चैप्टर में कौन कौन सी थियरी को हाईलाइट किया, वो पहले कर दे। अगर इस तरीके से बच्चों करेंगे, मैं आपको पूरी गारंटी देता हूं, आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता। ये मैंने पूरा अपना जो 3 और 4 साल का मेरा एक्सपीरियंस है वो मैंने यहाँ पे लगा दिया है। समझ में आ गया। अगर आप इस तरीके से कर सकते हो तो आपको कोई भी, यानी कोई भी पास होने से नहीं रोक सकता, सिर्फ अपने आप को ही रोक सकते हो, क्योंकि अगर आप मेहनत ना करें तो, ठीक है। आई होप बच्चों आपको लेक्चर पसंद आया होगा। प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हैव अ नाइस डे।